हाय एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरी एक नई वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत। आई होप कि आप अच्छे होंगे, व्यस्त होंगे और अपने कार्य में मस्त होंगे। गाइस, आप देख रहे हैं किस प्रकार गर्मी में चौमासा हो गया है। गर्मी के इस मौसम में लगातार 3-4 दिन से बारिश हो रही है। खेत लबालब हो गए हैं और देख सकते हैं आज कैसी बारिश हो रही है। चारों तरफ बारिश की झड़ी लग चुकी है। गाइज, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, कमेंट्स कर दोस्तों को शेयर करें।
दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, कमेंट्स कर दोस्तों को शेयर करें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच।